इसको भी निकालेंगे। जैसे फर्स्ट वाली आईसी निकाली थी ऐसे ही इसको भी निकालेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे इस आईसी के ऊपर भी। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो है आईसी को इस तरह से, आप अगर आपके से गाइस ना निकले तो आप इस तरह से भी इस आईसी को निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें पता ही है जो आईसी है वो ख़राब है। तो इसको इस तरह से आप कट कर सकते हो इसे। और कट करने के बाद यहाँ पर हम इस जो ब्रश है, आपके पास ब्रश होगा घर पे किसी के पास भी मिल जाएगा ऐसे, तो आपको इस तरह से निकालना है। आपको इसे ऊपर से प्रेस करके ऊपर से ब्रश घुमा देना है आपको, तो जिससे जो पिन आईसी के प्लेट के अंदर बच चुके हैं वो निकल जाएंगे ऐसे। दोस्तों मैंने दोनों मेथड इस वीडियो के अंदर बता दी, आपको जो इजी लगे वो आप कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर ये वाला जो मेथड है वो बहुत ही ईजी है पहले वाले से। अगर आप एक एक पिन को साफ़ करके आईसी को पूरा ऐसा का ऐसा निकालोगे उसमें आपका टाइम ज़्यादा लगेगा। ठीक है, अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप उस तरह से भी निकाल सकते हो, और अगर आपके पास टाइम कम है तो आप जो मैंने जिस तरह से आईसी निकाली है उसी हिसाब से आप भी निकाल सकते हो। ठीक है दोस्तों, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। यहाँ पर हमने जो सभी पिने हैं वो साफ़ कर लिया। ईजी तरीका है दोस्तों, बहुत ईजी तरीका है। ये तरीका मैं भी फॉलो करता हूँ आईसी वगैरह निकालने के लिए। ठीक है, बट जो बिगिनर हैं, नए हैं, वो पंप का मदद से भी डीसोल्डिंग कर सकते हो, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, बट उसमें जो टाइम है वो ज़्यादा लगता है। ठीक है, ये जो चिमटी होती है आपके पास ये वाली, इसकी मदद से जो बच चुके हैं उनको निकालेंगे ऐसे ऐसे। दोस्तों एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जो आप सोल्डरिंग वायर है वो किस हाथ से पकड़ते हो, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों। जैसे मैं लेफ़्ट से पकड़ के काम करता हूँ, तो आप राइट से पकड़ के काम करते हो या फिर लेफ़्ट से, तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो प्लीज़ एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट ज़रूर करना प्लीज़ दोस्तों। तो यहाँ पर जो हमारी पिन बची है उसको भी हम एक बार फिर से ब्रश घुमा देंगे ऊपर से। दोस्तों ये काम बहुत ही ईजी है, अगर आप सीख गए हो तो कोई दिक्कत नहीं है, बट पहले जब आप ये काम करोगे तो आपको बहुत ही कठिन लगेगा, क्योंकि जब मैंने काम सीखा था तो मुझे भी बहुत हार्ड लगता था, बट अभी मेरे को हार्ड नहीं लगता है, बिल्कुल ईजी हो गया मेरे लिए। बट जब मैं फर्स्ट में सीखा था दोस्तों तो मेरे को भी बहुत ही ज़्यादा दिमाग लगाना पड़ता था। ठीक है, बट मेरे लिए अब ये काम ये ईजी हो गया है, क्योंकि दोस्तों ये आईसी का काम मैं बहुत ही पहले से कर रहा हूँ और आज भी कर रहा हूँ। ठीक है, तो इस तरह से आप आईसी कौन सी भी निकाल सकते हो दोस्तों। अगर आपके पास 62-83 आईसी है, या फिर 44-40 है, या फिर 20-30 आईसी है जो होम थिएटर की वगैरह की भी आती है, आप चैनल पे वीडियो देख सकते हो, बहुत सारे वीडियो पड़े हैं रिपेयरिंग से रिलेटेड। अगर आप गाइस अच्छा सा मैकेनिक बनना चाहते हो तो थोड़ा सा समय लगाकर जो वीडियो पड़ी है उनको भी ज़रूर देखें, क्योंकि आपका उसमें बहुत ही ज़्यादा नॉलेज वगैरह इंप्रूव होगा। ठीक है, अरे जो दूसरी वाली आईसी वो हम लगा रहे हैं, जो फर्स्ट वाली आईसी लगाई थी उसी तरह से आपको दूसरी वाली आईसी भी लगा दी है। और यहाँ पर जब हम इसको भी आईसी के ऊपर कसेंगे तो आपको ध्यान रखना है दोनों होल छोड़ देने आपको और आईसी बीच में लगाना है ऐसे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर उसी तरह से जैसे हम सोल्डरिंग किया था फर्स्ट वाले आईसी को, उसी तरह से हम दूसरी वाली आईसी को भी करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट पे पिन है उसको सोल्डरिंग करेंगे पहले, और फर्स्ट पे यहाँ पर जो है उसको भी फर्स्ट पे सोल्डरिंग कर लेंगे ऐसे। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा सोल्डरिंग हो चुकी है, इसी तरह से सभी आईसी पे मैं सोल्डरिंग करके आपको दिखाता हूँ। तो सभी में फास्ट सोल्डरिंग कर लेता हूँ। आपको ध्यान रखना है कौन सी भी जो हमारी पिन है वो छूटे नहीं, सभी पिन को अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लेना है। सोल्डरिंग तो बहुत ईजी होता है, आईसी लगाना बहुत ईजी है, बट निकालना थोड़ा सा कठिन हो सकता है आपके लिए। तो यहाँ पर जो है सभी सोल्डरिंग हमने कर लिया है अच्छी तरह से, आप देख सकते हो। और ये वाला हमने इसलिए ज्वाइन करा है क्योंकि ये ग्राउंड है दोनों। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम सभी पिनों को सोल्डरिंग कर लिया है। तो दोस्तों अब हम चेक नहीं करेंगे, पहले जो है एम्पलीफायर को अच्छी तरह से कस लेंगे। उसके बाद जो हमने दोनों आईसी लगाई है इस पिन के अंदर ही है, ये जो फर्स्ट वाले वायर है यही है, और दूसरे वाले जो
आप देख सकते हो ग्रीन वाले ये भी इस पिन के अंदर ही जा रहे हैं। तो पहले मैं इसको जिस तरह से हमने खोला तो उसी तरह से हम पहले जैसे कस लेते हैं। उसके बाद हम दोनों जो चैनल है दोनों IC चेक करके आपको दिखाऊंगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैं इसको अच्छी तरह से पहले कस लेता हूँ। जैसे आपने निकाला है उसी तरह से आपको वापस कसना है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप। और गाइस आपका कौन सा भी कमेंट हो, आपको कोई दिक्कत आती हो इसको सुधारने के लिए या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो, तो आप इस वीडियो के कमेंट में जाकर टाइप कर देना। तो आपका जो प्रॉब्लम है वो मैं आपको ज़रूर कमेंट का रिप्लाई भी करूँगा। क्योंकि दोस्तों मुझे टाइम तो नहीं मिलता है, बट दोस्तों आपके लिए हम 1 घंटा निकालेंगे। जिससे आपकी कौन सी भी प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट में पूछना, मैं आपका ज़रूर रिप्लाई करूँगा। ठीक है दोस्तों, और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी करना। क्योंकि दोस्तों एक वीडियो अगर आप लाइक करते हो तो हमें जो दूसरा वीडियो बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, बहुत ही हमें मज़ा आता है। क्योंकि दोस्तों हम जो मेहनत कर रहे हैं आप ही के लिए मेहनत कर रहे हैं दोस्तों। ठीक है, वीडियो बना रहे हैं, एडिट कर रहे हैं, उसको अच्छी तरह से यूट्यूब पे अपलोड भी कर रहे हैं दोस्तों, ये आपके लिए। ठीक है दोस्तों, हम जो काम करने का लिए जो आपको सिखा रहे हैं उसका हम चार्ज नहीं लेते हैं, बट आपको इतना करना है गाइस, वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना है यार प्लीज़ दोस्तों। क्योंकि यहाँ पर मैं जो काम कर रहा हूँ यहाँ पर बहुत ही गर्मी है। अगर मैं फ़ैन वगैरह चालू कर लूँगा तो जो हमारा आयरन है वो गर्म नहीं होगा। दोस्तों आपके लिए ये मेहनत कर रहा हूँ मैं, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना यार। ठीक है, तो चलिए हम छोड़ते हैं सब और इसको अच्छी तरह से स्क्रू को कस लेंगे। ठीक है, तो कसने के बाद जो ऊपर वाला इसका है उसको भी हम कस लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, अगर आप कमेंट करोगे जिस टॉपिक पर हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है, जैसे जैसे हमारे पास इंटरनेट वगैरह आते रहेंगे हम आपके लिए वीडियो बनाते रहेंगे। ठीक है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और आप कहाँ से वीडियो देख रहे हो मुझे कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। ठीक है, यहाँ से हम सभी इसको कस लेंगे अच्छी तरह से। उसके बाद हम इसको चेक करेंगे जो हमारा फोल्ड है क्लियर हुआ नहीं हुआ। ठीक है, मैं इसको जल्दी से यहाँ पे कर लेता हूँ सब इसको, और इसको हम 12 वाट DC करंट देंगे और चेक करेंगे जो हमने IC डाली वो वर्क कर रही है नहीं कर रही है या फिर और कुछ खराबी है। तो यहाँ पर माइनस प्लस के हिसाब से लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एम्पलीफायर के अंदर लाइट भी आ चुकी है और हम मोबाइल फिर से कनेक्ट कर लेंगे, जो सॉन्ग है वो चला लेंगे। तो यहाँ पर नो कॉपीराइट स्ट्राइक जो सॉन्ग चल रहा था वो हम करेंगे। यहाँ पर जो है हमारा सॉन्ग है वो प्ले हो चुका है। तो अब हम जो हमारे स्पीकर के वायर हैं वो लगाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसको टेप को इससे घुमा दूंगा क्योंकि तो यहाँ पर दोस्तों जो हमने IC डाली है हम चेक करेंगे उनको। ये 100 वाला है, 100 वाला कौन सा?